सुनीताज किचन में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम बनाएंगे दूध वाली कुल्फ़ी। कुल्फ़ी जो कि बहुत ही आसान है और बहुत ही स्वादिष्ट होती है। गर्मी में कुल्फ़ी खाने का आनंद ही कुछ और है। चलिए इसको बनाने के लिए देखते हैं किन किन चीज़ों की ज़रूरत होती है। ये 1 लीटर दूध है फुल क्रीम वाला, 100 ग्राम चीनी, 100 ग्राम खोया, हरी इलायची पाउडर, काजू, बादाम, पिस्ता। चलिए अब कुल्फ़ी बनाना स्टार्ट करते हैं। दूध को उबलने चढ़ा देते हैं। इसमें उबाल आने तक इसको देखते हैं। जब तक दूध में उबाल आ रहा है, जब तक ड्राई फ्रूट्स को मिक्सी में पीस लेते हैं। अब मिक्सी का जार लेते हैं। अब मिक्सी के जार में ये थोड़े से काजू डालेंगे, थोड़े काजू रोक लेंगे ऊपर से गार्निश करने के लिए, और ये बादाम और पिस्ते को रोक लेंगे, ऊपर से इसको डालेंगे। अब इसको हम मिक्सी में चला देंगे। काजू बादाम को मिक्सी में पीस लिया है। दूध में उबाल आ गया है। अब आंच को मीडियम कर देंगे और इसको जब तक करेंगे जब तक ये दूध आधा ना रह जाए, और इसको गाढ़ा करेंगे और इसको लगभग 20-20 बराबर चलाते रहेंगे ताकि ये दूध तले में लगे ना। दूध गाढ़ा होने में लगभग आधा घंटा लगता है। दूध देखिए हमारा गाढ़ा हो गया है। इसको गाढ़ा होने में लगभग आधा घंटा लगा है। अब हम इसमें चीनी मिलाते हैं। अब इसमें चीनी डालते हैं। अब इसमें खोया भी ऐड कर देते हैं। अब इसको अच्छी तरह से इसको मिक्स करते हैं। अब ये काजू बादाम जो पीस के रखा था वो भी इसमें मिला देते हैं। और ये हरी इलायची भी। अब इसको अच्छी तरह से इसमें मिक्स करते हैं। कुल्फ़ी का मटेरियल हमारा तैयार हो गया है। अब इसको बंद कर देते हैं और इसको ठंडा होने के लिए छोड़ देते हैं। अब दूध ठंडा हो गया है। अब जो मैंने पहले काजू बादाम और पिस्ता रोक रखा था, अब इसमें डाल देते हैं। ये काजू कटे हुए, बादाम और ये पिस्ता। अब इसको सभी चीज़ों को मिला लेते हैं। अब ये हमने कुल्फ़ी मोड़ ले लिया है। ये मार्केट में बहुत ही आसानी से मिल जाता है। और अब हम इस कुल्फ़ी मटेरियल को इसमें डालते हैं। और फिर इसको इस तरह से बंद कर देंगे। अब इसी तरह से सारों में भर लेंगे। ये देखिए हमारी भर के तैयार हो गई हैं। ये कुल्फ़ी का मटेरियल हमारा बच गया था। हमने इसको 2 कांच के ग्लासों में भर लिया है। अब इसको एल्युमिनियम फॉयल से ऊपर से कवर कर देंगे ताकि इसमें एयर ना जाए और अच्छे से ये जम जाए इस तरह से। अब हम कुल्फ़ी जमने के लिए 8-10 घंटे के लिए इसको फ्रीज़र में रख देंगे। चाहें तो आप इसको ओवरनाइट भी रख सकते हैं। चलिए अब मिलते हैं कुल्फ़ी तैयार होने के बाद। हो गए हैं। कुल्फ़ियों को हमने फ्रीज़र से निकाल लिया है। कुल्फ़ी हमारी जमकर तैयार है। अब हम इसको कुल्फ़ी मोल्ड से निकालते हैं। अब हम इसके ढक्कन को खोलते हैं और इसको भगोने में पानी ले लिया है और इसको हल्का सा इस तरह से करते हैं ताकि ये कुल्फ़ी थोड़ी सी ढीली पड़ जाए। और फिर इसको इस तरह से ऐसे ढीला करते हैं। अब देखिए इस तरह से इसको निकालते हैं। कुल्फ़ी बहुत अच्छी जमी है। इसी तरह से सारे मोल्ड से निकाल लेंगे। कुल्फ़ी हमारी खाने के लिए तैयार है। बहुत ही अच्छी बनी है और देखने में भी बहुत सुंदर लग रही है।
अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो इसे लाइक करिए, कमेंट करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए। ये बिल्कुल फ्री है और ताकि आपको ये हमारी आगे आने वाली वीडियो आपको मिलती रहें। और ऐसे ही हम नई नई रेसिपी के साथ आपके साथ जुड़ते रहेंगे। नमस्कार।